आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कफ यानी खांसी के बारे में। इस वीडियो में कवर करेंगे कफ क्या होता है, कफ कितने टाइप का है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। कफ के प्रोसेस या मैकेनिज्म के अध्ययन करेंगे अपन। कफ रिसेप्टर के बारे में जानेंगे, कितने टाइप के होते हैं ये भी जानेंगे। म्यूकोलाइटिक्स ड्रग्स एंड म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स कौन कौन सी हैं, यह क्या करती हैं, यह भी जानेंगे हम। यह वीडियो नर्सिंग, फार्मा, मेडिकल, पैरामेडिकल स्टूडेंटों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है। आइए हम जानते हैं कफ क्या होता है। कफ इज ए प्रोटेक्टेड रिफ्लेक्स जो बॉडी के फॉरिन पार्टिकल से बचाता है। यह डस्ट, स्मोक, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, वायरस, एक्स्ट्रा म्यूकस उपस्थित होता है जो श्वास नली में जाता है। बॉडी खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए इनसे फोर्सफुली एयर को बाहर निकालती है। इसी को हम कफ कहते हैं। अगर सिंपल भाषा में कहें, कफ बॉडी का डिफेंस सिस्टम है। जैसे एग्जाम्पल दें, जब हमारे गले में कुछ अटक जाता है तो हम खांसने लगते हैं, इसी को हम कफ रिफ्लेक्स कहते हैं। जैसे कि इस चित्र में दिखा गया है कि कोई एक फॉरिन पार्टिकल है जो हमारे एयरवे में जा रहा है और बॉडी उसे फोर्सफुली बाहर निकाल रही है। अब बात करते हैं अपन टाइप ऑफ कफ की। कफ 4 प्रकार के होते हैं: ड्राई कफ, वेट कफ, एक्यूट कफ, क्रोनिक कफ। ड्राई कफ, कफ के साथ अगर म्यूकस नहीं आता तो उसे हम ड्राई कफ कहेंगे। वेट कफ कब कहेंगे? कफ के साथ अगर म्यूकस आता है तो उसे हम वेट कफ कहेंगे। यदि कफ 3 वीक से कम के समय की है तो उसे एक्यूट कफ कहेंगे। यदि कफ 8 वीक से ज़्यादा की हो गई है तो उसे हम क्रोनिक कफ कहेंगे। आइए अब बात करते हैं इसके प्रोसेस या मैकेनिज्म की। जब कोई फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, जब कोई इरिटेंट हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाएगा तो कफ रिसेप्टर को क्या करेगा? स्टिमुलेट करेगा। सेकंड स्टेप में क्या होगा कि हमारा जो कफ रिसेप्टर है वो वेगस नर्व के थ्रू ब्रेन के पार्ट मेडुला में ऑब्लांगेटा में सिग्नल देगा। थर्ड स्टेप में क्या होगा? मेडुला ऑब्लांगेटा हम कमांड देगा टेक अ डीप ब्रीथ, माने गहरी सांस लेने के लिए। चौथे स्टेप में क्या होगा कि जो हमारा ग्लोटियस है वो ओपन हो जाएगा और एयर और म्यूकस बाहर चले जाएंगे। इस पूरी प्रोसेस को हम कफ रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं। अब बात करते हैं कफ रिसेप्टर की लोकेशन की। तो कफ रिसेप्टर हमारे फेरिंग्स में, लैरिंग्स में जिसे हम वॉइस बॉक्स के नाम से जानते हैं, ट्रैकिया में, ब्रोंकाई में, प्लूरा में उपस्थित होते हैं। एक कफ रिसेप्टर हमारे इरिटेंट को डिटेक्ट करते हैं और सिग्नल ब्रेन को देते हैं। अब बात करते हैं कफ रिसेप्टर के टाइप की। तो कफ रिसेप्टर 2 टाइप के होते हैं, RAR और C वाइवर। RAR जो होता है रैपिडली अडेप्टिंग रिसेप्टर होता है, यह स्मोक और डस्ट को रिएक्ट करता है। जो C फाइबर होता है वो इन्फ्लामेशन एंड केमिकल को के ऊपर रिएक्ट करता है। अब बात करते हैं अपन म्यूकोलाइटिक ड्रग्स के एंड म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स की। जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है कि इसका काम क्या है कि जैसे म्यूको माने हो तो म्यूकस, लाइटिक मीन्स तोड़ना होता है। यह बे मेडिसिन होती हैं जो थिक म्यूकस को
थिन म्यूकस में बदल देती हैं, जिससे यह म्यूकस आसानी से बाहर निकल आता है। जैसे इस चित्र में दिखाया है, ये पहले हमारा थिक म्यूकस था, म्यूकोलाइटिक ने अपने एक्शन दिखाया और ब्रोकन करके थिन म्यूकस कर दिया। इसकी ड्रग्स की बात करें तो एन एसिटाइल है, कार्बासिस्टीन है, ड्रोनसा अल्फा है। यूज करते हैं इसे हम COPD में, ब्रोंकाइटिस में, बेड कफ में, निमोनिया में, इसके अलावा और भी जगह करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स की। म्यूकोकाइनेटिक्स मीन्स होता है, जैसे म्यूको मीन्स म्यूकस और काइनेटिक्स मीन्स होता है मूवमेंट। यह ड्रग्स भी होती हैं जो क्या करती हैं, म्यूकस की को मूवमेंट को बढ़ा देती है, अर्थात यह सीलिया के मूवमेंट को भी बढ़ा देती है, जिससे म्यूकस ऊपर आ जाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से हमारे ऊपर आता है, जिससे म्यूकस आसानी से बाहर निकलता है। क्या करती है म्यूकोलाइटिक, क्या कर रही थी, थिन म्यूकस कर रही थी, जबकि म्यूकोकाइनेटिक क्या करती है, म्यूकस को मूवमेंट बाहर की ओर कराती है। इनकी कॉमनली ड्रग्स की बात करें तो एम्ब्रोक्सेल होती है, ब्रोमोहेक्सिन होती है, गुआफेंसिव होती है। इनका यूज करते सेम एज म्यूकोलाइटिक, जैसे COPD। डिफरेंस की बात करें इन दोनों में तो म्यूकोलाइटिक एंड म्यूकोकाइनेटिक में, तो म्यूकोलाइटिक क्या करा रही है, म्यूकस को पतला करा रही है, जबकि म्यूकोकाइनेटिक क्या रही है, म्यूकस को आउट करा रही है। म्यूकोलाइटिक क्या कर रही है, म्यूकस के स्ट्रक्चर चेंज कर देती हैं। म्यूकोकाइनेटिक क्या करती है, उनके मूवमेंट को इंक्रीज करा देती है। म्यूकोलाइटिक क्या करती है, ब्रेक म्यूकस कर देती है, म्यूकस को तोड़ देती है। म्यूकोकाइनेटिक क्या करती है, म्यूकस को वहाँ से क्लियर कर देती है। यदि यह वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी ही मेडिकल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।